माइसेल्फ सोनाली मैम, आई एम टीचिंग यू सब्जेक्ट केमिस्ट्री ऑफ 11th क्लास. इन 11th क्लास आज हम स्टडी करने वाले हैं, दैट इज द मॉडर्न पीरियडिक टेबल. तो पीरियडिक टेबल जो हमने डिसाइड किया है उसमें इंट्रोडक्शन पार्ट है. इन द अर्ली 19th सेंचुरी अबाउट 30 एलिमेंट्स वर नोन and were classified into three types on the basis of their physical property as metals, non-metals and metalloid. Subsequent non-fair attempt for classification of the increasing number of the element based on atomic mass were Dobinard, Triad and Newland octets. In 1869, Russian chemist Dmitry Mendeleev put forward periodic table of the 63 element known at that time of the atomic mass and properties of element. Mendeleev's periodic table was based on Mendeleev's periodic table law, which stated as the physical and chemical properties of element are periodic function of their atomic masses. तो पीरियडिक टेबल जो है, इस पीरियडिक टेबल में टोटल 118 एलिमेंट है और इस पीरियडिक टेबल में मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड, उनको एक सीक्वेंस से अरेंज किया गया है और उनका एटॉमिक नंबर या एटॉमिक मास नंबर उनके हिसाब से उनको अरेंज किया है. ये जो है एटॉमिक मास के बेसिस के ऊपर डोबिनर, ट्रायड एंड न्यूलैंड ऑक्टेट्स इस साइंटिस्ट ने उनको अरेंज किया है. जो रशियन केमिस्ट है डिमिट्री मेंडेलेव, उन्होंने 63 एलिमेंट के बारे में बताया है और जो मेंडेलेव है उन्होंने एक लॉ दिया है कि जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट वो कैसे है, पीरियोडिक फंक्शन है. मेंडेलेव अरेंज ऑफ द एलिमेंट known at that time of increasing order of their atomic masses. The serial or ordinate number of an element in the increasing order of atomic mass was referred to its atomic number. He folded this list in accordance with reference of properties of element, formed his periodic table consisting of vertical groups and horizontal series, now called periods. जो मेंडेलेव है, मेंडेलेव ने नाम के साइंटिस्ट ने एक लॉ दिया है. उसने बोला कि मतलब फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस के ऊपर तो ये पीरियडिक टेबल क्या है, पीरियडिक फंक्शन है. और देयर किसका फंक्शन है, तो एटॉमिक मासेस का फंक्शन है, ऐसा लॉ मेंडेलेव ने दिया है. और उन्होंने बोला कि मतलब जो है वो एलिमेंट को उनके एटॉमिक मासेस इंक्रीजिंग नंबर के हिसाब से, इंक्रीजिंग ऑर्डर के हिसाब से इस पीरियडिक टेबल में एलिमेंट को प्लेस किया गया है. और उसने बोला कि मतलब ये जो एलिमेंट्स है तो उसमें वर्टिकल ग्रुप है और हॉरिजॉन्टल सीरीज है. वर्टिकल ग्रुप्स एंड हॉरिजॉन्टल सीरीज उनको बोला है पीरियड्स. इन द मेंडेलेव पीरियडिक टेबल एलिमेंट्स बिलोंगिंग टू द सेम ग्रुप शोड सिमिलर प्रॉपर्टीज of element in series period showed gradual variation from left to right. Mendeleev left some gaps corresponding to certain atomic number in the periodic table so as to maintain periodicity of the properties. Mendeleev periodic table was accepted by the scientific community since the new discovered element 50 fell into the gaps with their properties as predicted as Mendeleev periodic law. Inert gases not predicted by Mendeleev and discovered in the later years could be accommodated in this periodic table by creating additional group. So, उन्होंने बोला कि मतलब जो horizontal and vertical groups and horizontal series उसको बोला है periods. और उन्होंने बोला कि मतलब जो Mendeleev है उन्होंने जो same प्रॉपर्टीज है उनको अरेंज किया गया है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. और जो है पीरियडिक टेबल
साइंटिफिकली एक्सेप्टेड है और जो इनर्ट एलिमेंट है उनको एक लास्ट ग्रुप में उसको राइट हैंड साइड ऑफ द पीरियोडिक टेबल वहां पे उसको प्लेस किया गया है. आफ्टर दिस डिस्कवरी ऑफ एटॉमिक स्ट्रक्चर एटॉमिक नंबर विच वाज एन ऑर्डिनल नंबर असाइन इन द मेंडेलियस पीरियोडिक टेबल वाज रिकॉग्नाइज्ड एज द प्रोटॉन नंबर जेड of the element. This was the outcome of Henry Moseley's work. जो Henry Moseley work in 1913, तो Henry Moseley ने बोला है कि जो periodic table है उसमें according to atomic number element को place किया गया है. तो atomic number जो है वो capital letter अपन Z से indicate करते हैं. On the X-ray spectroscopic study of the large number of elements, Moseley showed that the frequency of X-ray emitted by an element related to atomic number Z rather than atomic mass, the atomic number Z was considered as more fundamental properties of the atom than the atomic mass. As a result, Mendeleev's periodic law was modified. It is called as modern periodic table and stated the physical and chemical properties of the element are a periodic function of their atomic number. So, Moseley ने atomic number के बारे में बताया. Atomic number जो है वो Z से indicate किया जाता है और जो atomic number है Z वो उसके हिसाब से element को periodic table में place किया गया है और मेंडेलेव ने एक लॉ इंडिकेट किया है और पीरियोडिक टेबल को बोला है कि मॉडर्न पीरियोडिक लॉ. पीरियोडिक टेबल को नाम क्या दिया है, दैट इज द मॉडर्न पीरियोडिक लॉ. मॉडर्न पीरियोडिक लॉ में बोला है कि फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द एलिमेंट वो कैसे है, पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक नंबर है, दैट इज द मॉडर्न पीरियोडिक लॉ जो मेंडेलेव ने दिया है. इन दिस वे आज हमने स्टडी किया है कि पीरियोडिक टेबल में मेटल्स है, नॉन मेटल्स है, मेटलॉइड्स है और एटॉमिक मास के हिसाब से अरेंज किया गया है. ये डोबिनायर ट्रायड एंड न्यूलैंड ऑक्टेट ने बोला है. मेंडेलेव ने बोला है कि वो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द एलिमेंट दिस आर द पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक मासेस. देन पीरियोडिक टेबल जो है उसमें हॉरिजॉन्टल सीरीज है, वर्टिकल ग्रुप्स है, एटॉमिक नंबर के हिसाब से उनको अरेंज किया गया है. एटॉमिक नंबर जो है वो जेड से इंडिकेट किया जाता है और राइट हैंड साइड में वो इनर्ट गैसेस को प्लेस किया गया है. हेनरी ने बोला कि वो अकॉर्डिंग टू एटॉमिक नंबर मतलब जेड के हिसाब से उसको अरेंज किया गया है और मेंडेलेव ने एक लॉ दिया, दैट इज द फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स और द पीरियोडिक फंक्शन ऑफ देयर एटॉमिक नंबर. इन दिस वे आज हमने स्टडी किया है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल. थैंक यू सो मच.